हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे लेथ सेंटर के बारे में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, लेथ सेंटर क्या है, इसका प्रयोग कब और क्यों किया जाता है। तो लेथ सेंटर भी इस मशीन की एक एक्सेसरीज है जिसका प्रयोग लंबे जॉब को सहारा देने है। यदि जॉब चक में बंधा है तो इसे टेल स्टॉक की और हेड सेंटर के रूप में लगाया जाता है। यदि जॉब सेंटर टू सेंटर बंधा है तो हेड स्टॉक में लाइव सेंटर और टेल स्टॉक में डेड सेंटर का प्रयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं कि क्या सेंटर टू सेंटर टर्निंग करते समय सेंटर के अतिरिक्त किसी अन्य एक्सेसरीज का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है आपका, हमने बताया कि क्या सेंटर टू सेंटर टर्निंग करते समय सेंटर के अतिरिक्त किसी अन्य एक्सेसरीज का प्रयोग होता है। तो इसका आपको जवाब देना है कि सेंटर टू सेंटर टर्निंग कराते समय हेड स्टॉक की और ड्राइविंग प्लेट का भी प्रयोग किया जाता है, जिससे कैरियर की टेल को ड्राइविंग प्लेट का पिन का सहारा मिल सके और जॉब पर कटिंग फोर्स नहीं डाला जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं कि मेन स्पेंडल ड्रिल प्रयोग किए जाने वाले सेंटर ड्राइव का नाम क्या है। मेन स्पेंडल ड्रिल में प्रयोग किए जाने वाले सेंटर का नाम क्या होता है। तो मेन स्पेंडल में प्रयोग किए जाने सेंटर को लाइव सेंटर के नाम से पुकारा जाता है। यानी मेन स्पेंडल में प्रयोग किए जाने वाले सेंटर को लाइव सेंटर के नाम से जाना जाता है या पुकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देख सकते हैं कि हमने बताया कि टेल स्टॉक में प्रयोग किए जाने वाले सेंटर को किस नाम से पुकारते हैं। तो टेल स्टॉक में जो आपका सेंटर है उसको किस नाम से पुकारते हैं। तो टेल स्टॉक में प्रयोग किए जाने वाले सेंटर को डेड सेंटर के नाम से पुकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेंटर की बॉडी किस स्टैंडर्ड का टेपर देता है और कोनिकल भाग को कितने डिग्री का होता है। तो सेंटर की बॉडी पर मोर्स टेपर कटा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सेंटर की बॉडी पर मोर्स टेपर कटा होता है, जबकि कोनिकल भाग पर कोनिकल पॉइंट 60 डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेंटर किस धातु के बने होते हैं। सेंटर किस धातु के बने होते हैं। तो डेड सेंटर जो जॉब के साथ घर्षण के अंतर्गत रहता है वो कार्बन स्टील का हार्डन्ड एवं ग्राइंडेड होना आवश्यक है, जबकि लाइव सेंटर जिस पर जॉब का घर्षण नहीं होता है किसी भी साधारण स्टील का बनाया जा सकता है, परंतु दोनों पर ग्रीस का लुब्रिकेशन होना आवश्यक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है आपका कि सेंटर कितनी प्रकार के होते हैं। सेंटर कितने प्रकार के होते हैं। दिस इज द क्वेश्चन इज सेंटर कितने प्रकार के होते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो कि आपका ऑर्डिनरी सेंटर, हाफ सेंटर, टिप्ड सेंटर, बॉल पॉइंट सेंटर, पाइप सेंटर, रिवॉल्विंग सेंटर, इंसर्ट टाइप सेंटर, सेल्फ ड्राइविंग, लाइव सेंटर, फीमेल सेंटर, स्विल बी सेंटर, माइक्रोसेट और एडजस्टेबल सेंटर होते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड शेयरिंग।